नमस्कार, आपके साथ मैं हूं दीपिका शर्मा और आप देख रहे हैं क्राइम तक। सैफ अली खान मामले में पुलिस की जांच लगातार आगे बढ़ रही है। ऐसे में जो सबसे बड़ा खुलासा हुआ है वो सैफ अली खान के स्टेटमेंट से हुआ है, जो कल उन्होंने पुलिस को दिया है। और इससे पहले करीना कपूर खान का भी स्टेटमेंट पुलिस ने दर्ज करा लिया है। सैफ अली खान ने उस घंटे की पूरी वारदात को पुलिस को बताया कि जब हमलावर उनके घर में घुसता है, जब उस हमलावर को देखते हैं तो क्या कुछ उनके बीच में होता है। सैफ ने बयान में क्या कुछ बताया वो बताते हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक सैफ ने एक घटना को याद करते हुए बताया कि वो और उनकी पत्नी करीना कपूर खान उस वक्त उनके अपार्टमेंट सतगुरु शरण बिल्डिंग की 11वीं मंजिल पर अपने बेडरूम में थे। जब उन्होंने अपने बेटे जहांगीर की नैनी की चीख सुनी, उसके बाद वो लोग वहां पर पहुंचते हैं। चीख सुनकर जागने पर सैफ और करीना अपने बेटे के कमरे में पहुंचते हैं, जहां उन्होंने हमलावर को देखा, यानी कि शहजाद को उन्होंने उस कमरे में देखा। इसके बाद सैफ ने पुलिस को बताया कि नैनी काफ़ी ज़्यादा डरी हुई थी और वो चिल्ला रही थी, क्योंकि नैनी का ही एनकाउंटर सबसे पहले उस शहजाद से होता है। वो बच्चे के लिए 1 करोड़ की मांग भी नैनी के सामने ही रखता है। रिपोर्ट के मुताबिक जब सैफ ने आरोपी को रोकने की कोशिश की तो उसने सैफ की पीठ पर, गर्दन पर और हाथों पर कई बार चाकू से हमला किया, जो पहले भी बताया गया है, जो नैनी ने भी बताया और अब सैफ अली खान ने भी पुलिस को ये बता दिया है। उन्होंने कहा कि घायल होने के बावजूद सैफ ने हमलावर को कमरे के अंदर धकेल दिया, जहां पर यह बताया गया था कि कमरे को बाहर से लॉक करने की कोशिश भी की गई थी। नैनी जे के साथ भाग गई और उसे कमरे में बंद कर दिया, यानी कि हमलावर को कमरे में बंद कर दिया गया था। जब हमलावर 12वीं मंजिल के अपार्टमेंट में चोरी करने के लिए घुसा था, तब सैफ अली खान और करीना कपूर और उनके 2 बेटे जे और तैमूर भी उसी बिल्डिंग में, अपार्टमेंट में, अपने फ्लैट में मौजूद थे। नैनी के मुताबिक हमलावर ने 1 करोड़ रुपए की मांग की थी। दूसरी ओर इस मामले में सैफ की मेडिकल रिपोर्ट में भी दावा किया गया है कि एक्टर पर हमला सुबह 2:30 पे हुआ था और सैफ अली खान हॉस्पिटल पहुंचे थे 4:11 पर। ये जो मेडिकल रिपोर्ट सामने आई है उस पर देखा गया है जब एंट्री हुई थी। मसला ये है कि 1 घंटा 41 मिनट के बाद ही सैफ अली खान को हॉस्पिटल क्यों ले जाया गया? इतना लंबा गैप आखिर इसके बीच में क्यों आया? जो सैफ अली खान ने बयान दिया है उसमें यह बताया गया है कि 11वीं मंजिल पर वो अपने बेडरूम में थे। जहांगीर की नैनी की चीखें सुनी थी, तब वो वहां पर पहुंचे थे। आवाज़ सुनते ही सैफ और करीना जे के कमरे में भागते हैं, जहां उन्होंने हमलावर को देखा। वारदात के समय सैफ का छोटा बेटा सो रहा था, जबकि सैफ हमलावर को रोकने की कोशिश कर रहे थे और दोनों के बीच में हाथापाई हुई। सैफ ने हमलावर को पकड़ रखा था और अपने आप को छुड़ाने के लिए हमलावर ने उन पर चाकू से हमला किया, पीठ पर, गर्दन पर और हाथों पर। यानी कि वो हमलावर जान छुड़ाकर भागना चाहता था, लेकिन सैफ अली खान ने उन्हें पकड़ा हुआ था, जिसके बाद उन्होंने हमला किया। घायल होने के बावजूद सैफ अली खान ने हमलावर को धक्का देकर ढकेल दिया और दरवाजे के अंदर बंद करने की कोशिश की। इसके बाद घर की जो मेड है वो जे को लेकर 12वीं मंजिल पर भाग जाती है। शोर शराबा सुनने के बाद जब दूसरे कर्मचारी यानी कि रमेश, हरी, रामू और पासवान नीचे की तरफ आते हैं, तब कमरे में हमलावर को बंद किया जाता है। लेकिन जब देखते हैं, जब ये सारे लोग वहां पर आते हैं तो हमलावर वहां से निकल जाता है, यानी कि दरवाज़ा ठीक से बंद नहीं होता है। पूरे घर में ढूंढने पर भी शहजाद उन्हें नहीं मिलता है। इस बीच सैफ अली खान को ऑटो रिक्शा से हॉस्पिटल पहुंचाया जाता है, जहां पर अब ये भी बताया गया है कि उनका सिर्फ बेटा उनके साथ मौजूद नहीं था, बल्कि एक और दोस्त उनके साथ वहां पर मौजूद था। अब जो सीसीटीवी की जो थ्योरी है वो इसमें ख़त्म होती हुई नज़र आ रही है, क्योंकि जो फिंगरप्रिंट्स की जो रिपोर्ट है वो भी सामने आ गई है, जिसमें बताया गया है कि जो फिंगरप्रिंट्स वहाँ से मिले हैं वो शहजाद के ही हैं, वही शहजाद जो पुलिस की गिरफ्त में है। यानी कि इससे पहले जो तमाम दावे किए जा रहे थे कि जो सीसीटीवी में नज़र आ रहा है वो शख्स सेम नहीं है, जो पुलिस ने जिसे अरेस्ट किया है वो शख्स अलग है, पर अब जो पुलिस बता रही है वो ये है कि शहजाद ही वही आरोपी है जिसने सैफ अली खान पर हमला किया है। अब इसमें शहजाद के जो पिता का बयान सामने आया है उसमें वो कहते हैं कि मुंबई के जो होटल्स हैं उनमें जो सैलरी मिलती है वो काफ़ी ज़्यादा मिलती है एज़ कम्पेयर टू बांग्लादेश, जिस वजह से उनका बेटा बांग्लादेश से भारत जाता है। भारत में भी वो मुंबई जाता है, जहाँ पर वो काम करने की कोशिश करता है। शहजाद ये बताता है कि वो पैसे कमाने के लिए भारत जाता है, भारत में भी वो मुंबई जाता है। उसे नहीं पता था कि उसने सैफ अली खान पर हमला किया है या फिर वो उसकी बिल्डिंग में घुसा है। इसके अलावा पिता ने यही बताया है कि अभी तक उनसे किसी ने कोई खास संपर्क नहीं किया है, भारत में किसी को नहीं जानते हैं, भारत में कोई सपोर्ट भी नहीं है, ऐसा शहजाद के पिता ने कहा है। और उन्होंने साफ शब्दों में बताया कि शहजाद सिर्फ पैसे कमाने के लिए मुंबई जाना चाहता है। शहजाद क्योंकि हमला करने के बाद वहाँ से फरार हो जाता है
और उसमें भी वो ये दावा करता है कि उसे टीवी से पता चलता है, रेडियो से पता चलता है कि उसने किसी एक्टर के घर पर हमला किया है। फिलहाल जो इस पर लेटेस्ट अपडेट है वो यही है कि फिंगरप्रिंट्स मैच हो चुके हैं, यानी कि वो थ्योरी अब खत्म हो चुकी है कि सीसीटीवी में कोई और था और जो पुलिस की गिरफ्त में है वो कोई और था। सैफ अली खान का स्टेटमेंट दर्ज हो चुका है जिसमें उन्होंने बताया कि उस दौरान उस रात क्या क्या हुआ, हमलावर ने उन पर क्यों अटैक किया, कैसे अटैक किया और फिर वो हॉस्पिटल कैसे पहुंचते। फिलहाल क्राइम तक पूरी नज़र रखे हुए हैं और लगातार रिपोर्ट्स आप तक पहुंचा रहा है।